अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू जोगी बाबा। आज फिर एक नई वीडियो और एक नई रेसिपी के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आप दोस्तों की खिदमत में एक ऐसा कमाल का टोटका, एक ऐसी कमाल की रेसिपी पेश करूंगा कि जिस भी बंदे ने सिर्फ एक बार ये टोटका इस्तेमाल कर लिया तो उसके हथियार में ऐसी ताकत आ जाएगी कि अगर वो 80 साल बूढ़ा भी है तो वो भी चार चार औरतों को थका देगा। हथियार को ताकतवर करने के लिए, हथियार की टाइमिंग बढ़ाने के लिए बेहतरीन टोटका है। और जिन दोस्तों का हथियार कमज़ोर हो चुका है, सिकुड़ गया है, वो अगर ये टोटका इस्तेमाल कर लेंगे तो ऐसी लंबी ताकत पाएंगे कि ज़िंदगी भर याद रखेंगे। तो चलते हैं इस रेसिपी की तरफ, इस टोटके की तरफ कि किस तरह आपने तैयार करना है, कौन कौन से अज्जा इसमें शामिल है। तो दोस्तों, पहले नंबर पर हम जो चीज़ लेंगे वो लेंगे भुनी हुई चनों की दाल। ये आपने ले लेनी है तकरीबन 1 चम्मच। ये 1 चम्मच भुनी हुई चनों की दाल ले लेंगे और इसको डाल देंगे हवन दस्ते में। दूसरे नंबर पर दोस्तों हम लेंगे 1 अदद अखरोट और इसको तोड़कर इसके अंदर से हम मगज़ निकाल लेंगे। ये दोस्तों अखरोट को हमने तोड़ लिया है, इसके अंदर से ये मगज़ हम निकाल लेंगे। एक ही अखरोट आपने लेना है और इसको भी हमन दस्ते में हमने डाल देना है। इस वीडियो को दोस्तों स्किप नहीं करना, मुकम्मल देखना है कि किस तरीके से ये टोटका तैयार होगा और कौन कौन से अज्जा इसमें शामिल होंगे। तो दोस्तों, पहले नंबर पर हम ये दोनों अज्जा जो है भुनी हुई चनों की दाल और अखरोट को पीस लेंगे, बारीक कर लेंगे। ये अच्छी तरह बारीक कर लें, पीस लें। ये दोस्तों भुने हुए चनों की दाल और अखरोट को हमने पीस लिया है। अब इसमें हम दोस्तों शामिल करेंगे एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। ये भी हमने शामिल करके पीस लेना है। अच्छी तरह आप इसको भी बारीक कर लें। ये दोस्तों दालचीनी को भी पीस लिया है हमने। आपका टोटका, आपकी रेसिपी तैयार हो चुकी है। इस्तेमाल का तरीका बहुत ही आसान है। सुबह शाम आपने लेना है ये आधी आधी चम्मच दूध के साथ। खाना खाने से 1 घंटे के बाद इसका इस्तेमाल आप दोस्तों के पट्ठों को ताकतवर करेगा, हथियार को ताकतवर करेगा, आपकी टाइमिंग सख्ती बढ़ाएगा। और इसके अलावा जो दोस्त कहते हैं कि हमें ज़िंदगी में अब मज़ा ही नहीं आता, तो वो ये टोटका लाजमी इस्तेमाल करें। जिन दोस्तों को कमज़ोरी हो चुकी है, कमज़ोरी उनकी दूर होगी। अब मैं आप दोस्तों इजाज़त चाहता हूँ। वस्सलाम।